ये छोटा सेट है, इसको भी यहाँ पर रखते हैं। ये छोटे सेट का ट्रैक्टर है, इसको हम उस ट्राली में, ये छोटे वाला वीडियो को सेट का लाइक मोटरसाइकिल है, करें इसको और हम यहाँ चैनल पर को रखते हैं। ये सब्सक्राइब सेट को करें। पानी पीने के लिए बोतल है। ये सेट के बैठने के लिए कुर्सी है, इसको हम इसमें लोड करते हैं। और पहले इसमें कुर्सी को लोड करते हैं। ये देखो कुर्सी को हमने लोड कर दिया है, तो इसमें ट्रैक्टर को डाल देते हैं। ये पानी पीने के लिए बोतल है सेट की। ये सेट के बैठ, ये छोटे वाले सेट के बैठने के लिए कुर्सी है, ऐसे बैठते हैं। ये सेट का बटुआ है, कुर्सी पर मेल देते हैं। ये छोटे वाला सेट के हेलीकॉप्टर है, इसमें ये उड़ान भरता है। इस सेट को हम ओ ये सेट तो तेज भी बहुत चलाता है। ये देखो ये आ गया इनके पास, ये इधर से घूम कर जाएगा। ओ सेट की टोपी गिर गई है, वापस सेट की टोपी लगाते हैं। कोई एक्सीडेंट तो नहीं हुआ। ये देखो जानवर खड़े हैं सभी को, ओ लगता है निकल जाएगा, एक्सीडेंट नहीं होगा। ये थोड़ी सी जगह से होकर निकल गया ट्रबा। ये देखो इस सेट को इस सेट से मिलाते हैं, इसके बराबर गाड़ी को ब्रेक लगाते हैं हम। नहीं ब्रेक नहीं लगाते, इसके सामने से वीडियो को यहाँ लाइक पर करें कराते हैं। और चैनल ये को देखो, सब्सक्राइब करें। अब हम एक एक और को उतारते हैं। चलो ये देखो बच्चों, सेट की कुर्सी, पानी पीने के लिए बोतल, मोटरसाइकिल, हेलीकॉप्टर, सेट के बटुआ। ये देखो बटुआ, पर्स, इसको पर्स बोलते हैं इंग्लिश में। ये हम ले जा रहे हैं, वहाँ पर सेट की मीटिंग होएगी, इसलिए ये ट्रैक्टर ब्रेक लगाते हैं और सेट को हम एक एक उतार कर दिखाएंगे। सेट को वहाँ पर कुर्सी रखते हैं। ये छोटे सेट की कुर्सी है, ये सेट का हेलीकॉप्टर है, ये मोटरसाइकिल, ये बोतल पानी पीने के लिए। छोटे सेट को उतारते हैं, पहले कुर्सी पर बिठाते हैं। ये देखो कुर्सी पर बैठ गया है। बड़े वाले सेट को उतारते हैं, इसको कुर्सी पर रखते हैं।